أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डिस्कवर इस्लाम एजुकेशन ट्रस्ट ने आज के इस प्रोग्राम को मुनाकद इसलिए किया है, इस प्रोग्राम के मुनाकद करने का मकसद ये है कि आज मुसलमानों में और खुसूसन हिंदुस्तानी मुसलमानों में अकायदी बिगाड़ बहुत ज़्यादा पाया जाता है। मुसलमान अपने आप को सुन्नी और अहलु सुन्नत वल जमात का जमात में होने का दावा तो करते हैं, लेकिन उनके अंदर गैर इस्लामी बल्कि अशाइरिया और मातुरीदिया और शिया के अफकार व नज़रियात पाए जाते हैं। उसी के पेश नज़र हमने आज के इस टॉपिक को चुना है कि सुन्नी और शिया के अकीदे में फ़र्क क्या है, ताकि मुसलमान अपने अकीदे, अपने ईमान और अपने इस्लाम का जायज़ा और मुहासबा करें। कबल इससे कि मैं शेख मोहतरम डॉक्टर सईद मदनी हफिज़ाहुल्लाह को डाइस पर बुलाऊं, आपका भी तारुफ़ पेश करना मुनासिब समझता हूं। वैसे आप मोहताजर तारुफ़ नहीं हैं, लेकिन फिर भी उन लोगों की आगाही के लिए जो आपसे मुतारफ़ नहीं है, मैं आपका मुख्तसर सा तारुफ़ पेश करूंगा। आप मोहतरम का मुकम्मल नाम सईद अहमद है, आपका ताल्लुक़ ज़िला आंध्र प्रदेश पटना से है। आपने इब्तिदान जामिया दारुस्सलाम उमराबाद तमिलनाडु में 8 साल तालीम हासिल की, फिर आला तालीम के लिए आपने जामियातुल इमाम अर-रियाद का रुख किया, जहां आपने मुख्तलिफ फ़िरक़ों के मुतालिक और खुसूसन हिंदुस्तानी फ़िरक़ों के मुतालिक, गुमराह फ़िरक़ों के मुतालिक, मसलन कादियानी, बरेलवियत और शिया वगैरह के बारे में आपने रिसर्च किया। फिर आप वहाँ से जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा का रुख किया, जहाँ से आपने पीएचडी की सनद हासिल की, और इसमें आपका बुनियादी मौजू और टॉपिक अकीदा रहा था। और अब फ़िलहाल शेख मोहतरम अपने शहर में मौजूद एक मदरसा जिसका नाम दारुल बिर, मरकज़ दारुल बिर है, वहाँ के आप सरपरस्त हैं और आपकी ज़ेर निगरानी वो मदरसा चल रहा है। इसके अलावा शेख मुख्तलिफ दावती दौरों पर भी निकलते हैं। ये शेख का मुख्तसर सा तारुफ आपके पेश खिदमत रहा। मैं अब शेख से दरख्वास्त करता हूँ कि शेख डैस पर आएँ और शिया और सुन्नी के अकीदे में फ़र्क क्या है, इस उन्वान पर तफसीली गुफ्तगु फरमाएँ। शेख डॉक्टर सईद मदनी हफिज़ाहुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाह نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة فكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام
إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بزرگان ملت عزیز دوستو اسلامی نوجوانوں معزز و محترم پردانشی خواتین آج کا موضوع جو ہمارے سامنے جیسا کہ بیان کیا گیا شیعہ اور اہل سنت ان دونوں کے عقائد کے درمیان میں فرق کیا ہے محترم دوست اور بھائیو اس موضوع کے اختیار کرنے کے کئی اسباب ہیں پہلا سبب آج کا یہ زمانہ کمپیریٹیو نالج کا زمانہ ہے آج مختلف ادیان کے درمیان میں مقارنہ کیا جا رہا ہے تقابلی مطالعہ کا زمانہ ہے مختلف ادیان کے لوگ ٹیبل ٹاک کے لیے بلائے جاتے ہیں آپس میں مصادر کی روشنی میں علمی گفتگو سنجیدہ بحث ہوتی ہے پھر اس کے بعد حق تک پہنچنے کی کوشش کی جا رہی ہے جب مختلف ادیان اور مذاہب کے درمیان مقارنہ ہو سکتا ہے تو کیا ہمارے اپنے بھائیوں کے درمیان جو مختلف گروہ میں بٹے ہوئے ہیں ضرور کیا جا سکتا ہے اسی ایک مقارنے کی اور مقابلے کی اور تقابل مطالعے کی ایک کڑی ہے شیعہ سنی دونوں کے درمیان عقائد میں کیا فرق ہے ایک اور سبب جس کی وضاحت میں ضروری سمجھتا ہوں ہمارے شیعہ بھائی وہ ہمارے بھائی ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو کچھ ہمارے اور سنیوں کے درمیان اختلافات بیان کیے جاتے ہیں یہ سنیوں کا الجھایا ہوا مسئلہ ہے بلکہ ان کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے جو چاروں طرف پھیل رہی ہے ایسے ہمارے اور سنیوں کے درمیان میں اختلاف نہیں ہے بلکہ بہت حد تک ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر چل سکتے ہیں تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہیں ان کے اپنے عقائد کو ہمارے اپنے عقائد کو ترازو میں تول کر دیکھیں قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کا موازنہ کریں جہاں تک قرآن و حدیث موافقت دیتے ہیں وہاں تک ہم دونوں ان عقائد کو اپنا لیں گے اور دونوں ایک ہو جائیں گے آپس میں مودت اور محبت کے ساتھ ہم زندگی گزار سکتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں اسی لیے یہ موضوع اختیار کیا گیا ایک اور سبب سنی اور شیعہ ان دونوں کے عقائد کے درمیان میں فرق معلوم کرنے کا ایک یہ بھی ہے کہ دیکھو چاہے جتنا بھی اختلاف ہو چند چیزیں ایسی ہوتی ہیں دونوں کے درمیان میں کامن ہوا کرتی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے خود نصارہ اہل کتاب سے کہا یا اہل کتاب تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا اے اہل کتاب آؤ تم اور ہم ایک درمیان میں جو کامن چیز ہے اس کے اوپر اتفاق کریں گے وہ یہ کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی پوجا نہیں کریں گے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے صرف اور صرف اللہ کی عبادت کریں گے جب اہل کتاب جو دوسرے ادیان والے ہیں دوسرے مذاہب والے ہیں ان کو ہم دعوت دے سکتے ہیں کامن چیز کی طرف آج شیعہ حضرات کو ہم کیوں نہیں یہ کامن چیز کی طرف دعوت دے سکتے ہیں اسی بنا پر اسی نظریے کو سامنے رکھتے ہوئے اس موضوع کو آج اختیار کیا گیا اور اس کے لیے ایک مثال جو کامن چیز ہو سکتی ہے آل بیت سے محبت آل بیت سے الفت شیعہ کے اندر بھی ہے اور ہمارے اندر بھی ہے یہ دونوں کے درمیان میں کامن چیز ہے دونوں کو ایک بنا سکتی ہے تو پھر باقی چیزوں کے بارے میں ہم کیوں غور و فکر نہ کریں میرے دوست اور بھائیو وہ شخص بڑا ہی خوش نصیب ہے
बड़ा ही सआदतमंद है हक के वादे हो जाने के बाद लौट कर हक की तरफ आ जाता है। अगर आप इस मौजू को लेकर बैठे हैं यहाँ पर, हो सकता है कि शिया भाई भी हो और हमारे सुन्नी भाई भी मौजूद हैं, अगर हक मालूम हो जाए, बात समझ में आ जाए, तो रुजू करके आने में जरा बराबर तरुदनी होना नहीं चाहिए। इसलिए कि मामला दीन का मामला है, हमारी आखिरत का मामला है, जन्नत और जहन्नम का मामला है। इस बारे में जरा भी तअस्सुब और यानी तरफदारी से हटकर खुले दिल के साथ सोचना चाहिए। और इससे पहले कि मौजू में हम कदम रखें, मौजू में कुछ कहे, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक तआला हमारी जबान से हक कहने की तौफीक अता फरमाए। मेरे दोस्त और भाइयों, अहले सुन्नत वल जमात के बारे में कल आपने सुना, उनका मनहज यही है, आपस में मवद्दत, आपस में मोहब्बत और आपस में एतदाल और आपस में तवाजुन, अदल इंसाफ उनका मनहज है। क्योंकि अल्लाह तबारक तआला हमें बुला रहा है और कह रहा है कि देखो, अगर तुम्हारा दुश्मन भी अगर कोई सही बात कह रहा है तो उसके साथ इंसाफ करो। वला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन अला अल्ला तादिलू इदिलू हिया अक्रबुल तक्वा। अल्लाह तबारक तआला हमें पुकार रहा है, दावत दे रहा है, देखो दुश्मनों की दुश्मनी की वजह से उनके साथ बेइंसाफी ना करो, तुम एतदाल अदल इंसाफ के साथ काम लो। और यही तकवे की चीज है, यही तकरुब इल्लाह की चीज है। मोहतरम दोस्त और भाइयों, हमारा दीन अल्लाह के फजल से बड़ा महफूज है और मसून है। अल्लाह का हम पर बहुत बड़ा एहसान है, इंसानियत पर एहसान है। जो दीन आखिरी नबी पर उतारा उसके अल्लाह तबारक ताला ने हिफाजत फरमाई, और अजीब गरीब तरीके से अल्लाह तबारक ताला ने हिफाजत फरमाई है। मुख्तलिफ पैमाने मुतय्यन किए, उसके जरिए अल्लाह तबारक ताला ने अपने दीन को महफूज कर लिया। कियामत तक अगर कोई भी शख्स हक की तरफ लौट कर आना चाहे तो इन पैमानों से कोई भी एक पैमाना उठाकर देख ले सकता है और बड़ी आसानी के साथ हक की तरफ लौट कर आ सकता है। दीन की हिफाजत के लिए सबसे पहला पैमाना जो परवरदिगार आलम ने इस दुनिया के अंदर रखा वो किताब सुन्नत है। फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लू मा तमस्सक्तुम बिहिमा किताब अल्लाह व सुन्नती। ए लोगो देखो, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़कर जाता हूं, किताब और सुन्नत है। इन दोनों को जब तक तुम मजबूती के साथ पकड़े रहोगे, दुनिया की कोई ताकत तुम्हें गुमराह नहीं कर सकती। जब कभी आपस में इख्तलाफ हो, जब कभी रास्ते से भटकने का खौफ हो, लौट कर इस पैमाने की तरफ आइए, कुरान हदीस के ऊपर गौर कीजिए और अपने आमाल और अकायद को उस पर रखकर तोलिए, यकीनन आपको हक क्या है ना हक क्या है मालूम हो जाएगा। एक और पैमाना, ये तो किताबी एतबार से पैमाना हुआ, एक और पैमाना दीन की हिफाजत के लिए अल्लाह तबारक तआला ने जो मुतय्यन किया वो जमाने के एतबार से। फरमाया, खैरुल कुरूनी करनी सुम्मल्लदीन यलूनहुम। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, देखो सबसे बेहतरीन जमाना मेरा जमाना है, फिर उसके बाद आने वाला जमाना, फिर उसके बाद आने वाला जमाना। इन तीन जमानों के बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैर की जमानत दी है। तो इसलिए इंसान को चाहिए कि जब कभी कोई शक पैदा हो दीन के अंदर, फौरन पलट कर उस जमाने की तरफ चले जाइए। लन युसलह आखिर हादिल उम्मा इल्ला बिमा सलहा बिही अव्वलहा, जैसा कि इमाम दारुल हिजरा इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया कि इस उम्मत का आखिरी हिस्सा अगर सलाहियत को पहुंचना चाहता है, नेकी को पहुंचना चाहता है, भलाई को पहुंचना चाहता है, उसी चीज के जरिए पहुंच सकता है जो इसे उम्मत का अगला हिस्सा जिसके जरिए भलाई तक पहुंचा है। तो इस जमाने के एतबार से तीन जमानों को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक का पैमाना करार दिया है। जब कभी कोई शक पैदा हो दीन के अंदर, लौट कर उधर जाइए और वहां हक क्या है आपके सामने वाजे होकर आ जाए। एक और पैमाना दीन की हिफाजत के लिए, ये तो जमाने के एतबार से हुआ, और जगह के एतबार से भी
मकान के एतबार से भी, ये तो जमान जमाने के एतबार से हुआ, मकान के एतबार से भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पैमाना मुकर्रर किया है, वो क्या है? फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इन्नल ईमाना यारिजु इलल मदीनति कमा तारिजुल हय्यतु इला जुहरिहा। ईमान जो असल ईमान है, ईमान जो असल ईमान है, मदीने से निकला और सारी दुनिया में फैला। फिर अगर असल ईमान अगर आपको देखना है तो फिर मदीने की तरफ लौट कर जाइए, वहां पर तुम असल ईमान को पाएंगे। इसकी मिसाल ऐसी है जैसे सांप अपने बिल से निकलता है, सारे जंगल बियाबान में घूमता है, फिर शाम होते होते शाम अपने बिल के अंदर वापस आ जाता है। अगर आज भी दीन का सही पैमाना अगर आपको मिल सकता है तो मदीने को जाइए। इस बारे में एक और हदीस आई है, सयाती अलन्नास ज़मानुन यज़रिबून अकबाद लिबली फला यजिदून आलिमन आलम मिन आलिम मदीना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोग इल्म की तलाश में निकलेंगे, सही इल्म की तलाश में निकलेंगे, मुख्तलिफ सवारियों के इख्तियार करेंगे, यज़रिबून अकबाद लिबल यानी ऊंटनियों पर सवार होंगे। यहां पर सिर्फ ऊंटनियों का तस्करा है, मुख्तलिफ सवारियों पर सवार होंगे और तलाश करेंगे कि इल्म कहां है, सही इल्म कहां है। फला यजिदुना आलिमन मिन आलम अलमदीना, और सारी दुनिया के अंदर बहुत से उलमा को पाएंगे, बहुत से इल्म को पाएंगे, लेकिन जब मदीने पहुंचेंगे तो वहां पर जो इल्म मिलेगा, जो आलिम मिलेगा, उससे बढ़कर कोई आलिम दुनिया के अंदर पाया नहीं जाएगा। एक जमाने में हज़रत अबू हुरैरा थे, एक जमाने में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी, एक जमाने में सईद बिन मुसय्यिब थे, एक जमाने में मालिक हज़रत मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह थे। इस तरीके से हर जमाने में वहां पर पाए के उलमा पाए गए। ये तमाम पैमाने ही हक को तोलने के। और फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और पैमाना भी दुनिया वालों के लिए दिया, वो क्या था? मा अना अलैहि अल्यौम वअस्हाबी, मैं आज जिस चीज के ऊपर कायम हूं और मेरे सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन जिस चीज के ऊपर कायम थे, वही दीन हक है। अगर जब कभी तुम्हारे में इख्तलाफ हो, जब कभी किसी अकीदे के बारे में, किसी अमल के बारे में शक हो, लौट कर उस पैमाने की तरफ चले जाओ, तोल कर देख लो हक क्या है, ना हक क्या है, तुम्हें समझ में आ जाएगा। मोहतरम दोस्त और भाइयों, इतने पैमाने, हक के पैमाने, दीन की हिफाजत के लिए इतने वसाइल, क्योंकि अल्लाह ताला का वादा था, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने इस जिक्र को, इस शरीयत को, इस नबुव्वत को और इन नुसूस किताब सुन्नत को हमने नाजिल किया है और इसकी हिफाजत हम फरमाएंगे। मुख्तलिफ ज़राए से अल्लाह ताला ने हिफाजत फरमाई, इसलिए कि रहती दुनिया तक के लिए दीन है। और आज भी हक के मुतलाशी के लिए, हक की तलाश करने वाले के लिए बेहतरीन फजा हमवार है। आए और आकर देखे, आज अल्लाह ताला ने, एक जमाने जो वसाइल न थे वो वसाइल आज ही, ये एक बटन दबाते ही आपको नेट के ऊपर सारी किताबें आपके सामने मौजूद हैं। सिर्फ ये एक सीडी जिसको मकतबे शामिला कहा जाता है, ये एक छोटे से कुर्स में, एक छोटी सी टिकिया में 8330 किताबें मौजूद हैं। सिर्फ ये कुर्स के अंदर तकरीबन पूरा मकतबे इस्लामिया उसके अंदर आ जाता है। आप उसके अंदर हक क्या है, ना हक क्या है, सिर्फ तलाश करते हुए चले जाइए। आज हक तलाश करने वालों के लिए अल्लाह ताला ने बड़ी आसानियां पैदा की। हजरात, इस मुख्तसर से मकदमे के बाद मैं असल मौजू की तरफ आ रहा हूं। अब आइए, आपके सामने जो अनवान नजर आ रहा है, अहल सुन्नत और शिया दोनों के अकायद के दरमियान फर्क। अहल सुन्नत की तारीफ अल्हम्दुलिल्लाह कल गुजर चुकी है, अब आइए जरा सा शिया की तारीफ क्या है। लफ्ज शिया लुगत के एतबार से, जैसा कि इब्ने दुरैद कहते हैं, फलानुन मिन शियाति फलानुन मिम्मन यरा रायहु, फला फला का शिया है, मतलब है कि फला वैसी ही राय रखता है जैसा कि वो शख्स राय रखता है। मतलब अब्दुल्लाह के बारे में कहा कि अब्दुल्लाह ये जैद के शिया, जैद का शिया है, मतलब है कि जैद जो राय रखता है वही राय अब्दुल्लाह भी रखता है। और उसी तरीके से लुगत के अंदर यह भी बयान किया गया है कि शिया
अंसार रजल वाह शिया एक आदमी के अंसार और उसके मुत्तबईन उसकी मदद करने वाले और उसकी इत्तबा करने वाले उसके शिया कहलाएंगे। तशैया के माने अरबी जबान में बताए गए हैं इद्दा तशैया इद्दा अन्नहु मिन शिया उसने दावा किया कि मैं शिया में से हूं और ये लफ्ज कुरान मजीद के अंदर पाया जाता है। फरमाया अल्लाह तबारक तआला ने इन्नल्लज़ीन फर्रकू दीनहुम वकानू शियान लस्त मिनहुम फी शै फरमाया बेशक वो लोग जिन्होंने दीन को बांट कर टुकड़े टुकड़े कर दिया और वो लोग टुकड़ियों में बढ़ गए फिरकों में बढ़ गए ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन तमाम के अदियान में से उन तमाम के अफकार में से किसी के साथ आप नहीं हो। इससे पहले यहूदी आए नसरानी आए और मजूसी आए पता नहीं कितने कितने फिरके इस दुनिया के अंदर पैदा हुए कितने कितने मजाहब पैदा हुए सारे के सारे मनसूख हो चुके सारे के सारे बदल चुके और इख्तलाफात से हटकर आप एक शरीयत पर अल्लाह तबारक तआला ना आपके ऊपर एक शरीयत नाजिल फरमा रहा है ताकि सारी दुनिया वालों को आप मुत्तफिक कर सको। वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम आदान फअल्लफ बैन कुलूबिकुम फअस्बहतुम बिनिअमतिही इख्वाना फरमाया वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन अल्लाह की रस्सी को तुम सब मिलकर मजबूती के साथ थाम लो अल्लाह की किताब को थाम लो प्यारे नबी की सुन्नत को थाम लो बिहब्लिल्लाह जो कहा गया वला तफर्रकू आपस में फिरके फिरकों में ना बढ़ जाओ और अल्लाह की उस नेमत को याद करो तुम एक दूसरे के जानी दुश्मन थे अल्लाह ताला ने दीन नाजिल फरमाकर तुम्हारे दिलों के अंदर उल्फत और मोहब्बत पैदा कर दिया। मेरे अजीज दोस्तों शिया की तारीफ उन्हीं की किताबों से आप लीजिए हम अपनी किताबों से तारीफ करने की जरूरत है उन्हीं की किताबों से लीजिए। उनके एक आलिम है कुम्मी नाम के वो कहते हैं हम फिरकत अली इब्न अबी तालिब वो हजरत अबू अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु हम कह रहे हैं यहां तो नहीं है रजी अल्लाह अन्हु के वो यानी फिरके वाले हैं और वो लोग अपने आप को शिया कहलाते थे प्यारे नबी के जमाने में और वो लोग हजरत अली के साथ मिलकर अपनी उन्होंने जमात बनाई और उनकी इमामत के कायल हुए। ये तारीफ उन्हीं की किताब मखालात और मफरूजात से ली गई है सफा नंबर 5-15। इस तारीफ पर हमारे लिए एक तहफ्फुज़ है वो ये यहां जो कहा गया है प्यारे नबी के जमाने में और ये बात बिल्कुल गलत है। नशत फिरके शिया उसकी तारीख हम उठाकर देखते हैं उसकी तारीख हम उठाकर देखते हैं तो उसकी इब्तदा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने से शुरू होती है क्योंकि हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु के इस दुनिया से विसाल फरमाने के बाद हजरत उस्मान हजरत अली इन दोनों में से किनको चुना जाए सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु को चुन लिया अगरचे के शख्सियत के एतबार से सहाबा में कुछ लोग हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को शख्सियत के एतबार से अमल के एतबार से हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को तरजीह देने वाले थे लेकिन जो हकम के तौर पर 6 अशखास को मुतय्यन किया गया उनका फैसला हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में हुआ तो तमाम ने इत्तेफाक कर लिया कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के बाद हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु खलीफे सालिस हैं। तो उस वक्त जो शिया कहलाए वो मुफद्दला थे यानी हजरत उस्मान पर हजरत अली को तफजील देने वाले तरजीह देने वाले बस उसके अलावा कुछ नहीं। कुछ जमाना आगे बढ़ा अब्दुल्लाह इब्न सबा यहूदी इस्लाम का भेष बदल कर अपने आप को मुसलमान ठहरा कर
जब मुसलमानों की जमात में दाखिल हुआ तो उसका ख्याल बोलिस के ख्यालात से मिलते जुलते उसके ख्यालात थे। बोलिस ने असल नसरानियत को बदल डाला, उसी तरीके से असल इस्लाम को उसने बदल देना चाहा। चुनाचे आले बैत की मोहब्बत का सहारा लेते हुए जो ईरान से जो लोग ईरान की फतह के बाद जो लोग आए थे उनके दरमियान मोहब्बत आले बैत के नाम से उनको कुछ और अकायद सिखा दिया। और हकीकत में वो अकायद क्या थे और वो कैसे थे इंशाअल्लाह उसकी तफसील आएगी। वहां से मुफद्दिला के बजाय मुतअस्सिबा बन गए। मुतअस्सिबा तअस्सुब के साथ हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु वो सबसे बेहतर हैं। बेहतर ही नहीं बल्कि प्यारे नबी के बाद वही वो वसी हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में वसीयत की। और आगे बढ़कर जब अकायद के अंदर देखेंगे तो वहां पर विलायत को सबसे बड़ा मुकाम दिया गया, तौहीद उलूहियत से भी बढ़कर मुकाम दिया गया। और ये तफसीलात आगे चलकर आपके सामने आ जाएंगी। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, आज आपके सामने जो भी चीज मैं रखने के लिए जा रहा हूं, मुकारने के तौर पर मैं जो भी चीज आपके सामने पेश करूंगा, अगर शिया की चीज है तो उनकी किताबों से पेश करूंगा, अहले सुन्नत वल जमात की किताबों से नहीं पेश करूंगा। इसलिए कि हमारा ये थीसिस है, ये डॉक्टरेट का ये थीसिस है जिसको जमा करने में, जिसको पेश करने में मुझे 6 साल लगे। और उसके अंदर जब शिया की बहस आई तो मैंने मुख्तलिफ किताबों में देखा, मुख्तलिफ किताबों से मालूमात लेना चाहा, लेकिन बहस इल्मी के एतबार से यह सही बात नहीं थी। जिस फिरके के बारे में आप लिख रहे हैं उन्हीं की किताबों से लेना शर्त है। तो इसलिए मैंने तलाश किया कि किताबें कहां मिलेंगी। जामिया इस्लामिया, इस्लामिक यूनिवर्सिटी जो मदीने मुनव्वरा में है, उस यूनिवर्सिटी की जो लाइब्रेरी है उसके अंदर उन्होंने एक कमरा तैयार कर रखा है जिसके ऊपर लिखा हुआ है महदूदुल इत्तला। इसके अंदर वो किताबें हैं जो हर कोई उसके अंदर जाकर उसका मुताला नहीं कर सकता। हां, जिस शख्स की मुतालिका बहस है इन किताबों से वही शख्स परमिशन लेकर उस कमरे में जा सकता है। चुनाचे मैंने वहां के वाइस चांसलर से मैंने इजाजत ली और मुझे इजाजत दे दी गई। तो एक एक किताब को मैंने छान कर देखा, जो कुछ इबारतें अहले सुन्नत के किताबों में मिलती हैं उन तमाम किताबों को शिया की किताबों पर मैंने रखकर मुकारना किया, मुआजना किया, रिसर्च किया। उसके बाद मैंने इस रिसाले के अंदर उन तमाम चीजों को मैंने नकल किया और वही चीजें मैं आप हजरात के सामने पेश करने के लिए जा रहा हूं। जरा सा हिम्मत के साथ और जरा सा पूरी तवज्जो के साथ सुनते जाइए। इससे पहले के दोनों के अकायद के दरमियान में कुछ बहस व मुबाहसा किया जाए, शिया क्या है, सब के सब एक फिरका है या अलग अलग फिरके हैं, तो जब तारीख का मुताला करते हैं तो शिया के अंदर बेशुमार फिरके हैं, एक फिरका नहीं बेशुमार फिरके हैं। उन तमाम फिरकों में दो फिरके ज्यादा मशहूर हैं, एक है इस्ना अशरिया, दूसरे जैदिया। ये तरफ़ैन हैं, एक तरफ जैदिया है तो एक तरफ इस्ना अशरिया है, जो गुलू की हद तक पहुंच गए, तअस्सुब की हद तक पहुंच गए और नुसूस की तहरीफ की हद तक पहुंच गए, वो इस्ना अशरिया कहलाए। और जैदिया जो अहले सुन्नत के जो करीब रहे वो जैदिया कहलाए। और फिक्हे जैदी आज अहले सुन्नत अल जमात उसका एतबार करते हैं और उसको जब कुरान हदीस पर पेश करते हैं बहुत हद तक मुसलमानों के उसे यानी फिक से मिलता है जो हमारे पास फुकहाए अरबा के जो फिक है या उसके अलावा बहुत से जो फुका गुजरे हैं उनके फिक के करीब तर है। तो यहां पर जिस फिरके को पेश किया जाएगा उसको इस्ना अशरिया कहा जाएगा। और आम तौर पर, और ये जैदी कहां है, ज्यादातर ये लोग यमन में पाए जाते हैं और सऊदी अरब के जनूब में ये जैदी फिरका पाया जाता है और बहुत हद तक उनके और अहले सुन्नत के दरमियान में तफाहुम
और आपस में मुफाहमत हो सकती है और हो भी रही। लेकिन यहां पर जब शिया कहा जाता है तो फिरक़े इस्ना अशरिया मुराद होता है, इसलिए कि आपको एक बहुत बड़े आथर का नाम याद होगा, अमीर अली। इन्होंने द स्पिरिट ऑफ द इस्लाम एक किताब लिखी है, उसके अंदर वो लिखते हैं कि देखो अल मुनाजात सियासिया अल्लती फर्रखत हत्तल आन, रूह इस्लाम के नाम से स्पिरिट ऑफ इस्लाम का तर्जुमा अरबी जबान में किया गया, उसकी इबारत मैं यहां पर नकल करता हूं। और यह इबारत है रूह इस्लाम के दूसरी जल्द सफा नंबर 237 में इबारत पाई जाती। वो लिखते हैं अल मुनाजात सियासिया फर्रखत हत्तल आन कलिमत शिया आखिजतन फिस जवाल, और मुनाजात सियासिया जो शिया के जो मुख्तलिफ ग्रुप के अंदर आपस में मुनाजात जो सियासी मुनाजात और मुखालफतें जो पाई गई उसकी वजह से एक एक करके छोटे छोटे ग्रुप वो लोग जवाल की तरफ जाने लगे। वबकियतुल फिरक ततलाश अलान बिसुरातिन फी अस्ना शरिया, और वो कहते हैं कि बकिया छोटे छोटे फिरके तमाम के तमाम अपने आप को खोते हुए इस्ना अशरिया के अंदर आकर मिलते चले जा रही। वो शिया फी बिलाद फारिस व बिलाद अरब गुर्ब अफ्रीकिया व हिंद यंतमून इलैहिम, और वो शिया जो ईरान में पाए जाते हैं, और वो शिया बिलाद अरब में पाए जाते हैं, और वो शिया जो यानी अफ्रीका के मगरबी हिस्से में पाए जाते हैं और हिंदुस्तान में पाए जाते हैं, वो अपने आप को इस्ना अशरिया कहलाते हैं और यही सारी दुनिया के अंदर ज्यादा मशहूर हुए हैं। इस्ना अशरिया के माने 12 इमामों को वो लोग अपना पेशवा समझते हैं और एक बाद दीगर वो खलीफा बनते हुए आए, इसका एतिकाद ये लोग रखते हैं, इस वजह से ये लोग इस्ना अशरिया कहलाए। वो 12 कौन हैं? अली इब्न अबी तालिब, हसन इब्न अली, हुसैन इब्न अली इब्न हुसैन, मोहम्मद बिन अली, जाफर इब्न मोहम्मद, मूसा बिन जाफर, अली इब्न मूसा, मोहम्मद बिन अली इब्न मोहम्मद, हसन इब्न अली, मोहम्मद बिन हसन। इनके बारे में इनका अकीदा है कि सिरदाब में पहुंच गए, इमाम गायब हैं, क़यामत के करीब इस दुनिया के अंदर आएंगी और ये क्या चीज़ है, उसके बाद इंशाल्लाह आपके सामने इसकी तफसीलात आएंगी। अब आइए, तो क्या इस्ना अशरिया खुद वो लोग यानी मुत्तहिद होकर एक थे या उसके अंदर भी यानी फुरुआत पैदा हुए? तो बताया जाता है इसके अंदर भी दो फुरू पैदा हुई, यानी दो फिरके बन गए। एक कहलाए यानी इस्ना अशरिया खुद है दो फिरकों में बढ़ गए, एक अखबारिया एक उसूलिया। एक वो लोग जो उनकी जो रिवायतें हैं उनके ऊपर ज्यादा वो लोग एतमाद करते हैं वो लोग अखबारी कहलाए, और उनके उसूल हैं उनके ऊपर जो लोग एतमाद करते हैं वो उसूली कहलाए। अब आइए, बहरहाल जो कुछ भी हो हिंदुस्तान के अंदर जो शिया पाए गए वो इस्ना अशरिया हैं और उसके साथ इस्माइली बहरिया भी, बहरा इस्माइलिया हैं। ये दो फिरके ज्यादातर पाए गए हैं, बहरा इस्माइलिया, इनको यानी बातिनी फिरका कहा जाता है, उनके ख्वाहिश जाहिर होकर हमारे सामने नहीं आते, वो लोग अपनी किताबें मख्फी रखते हैं। सिर्फ एक किताब उनके हाथ में हम देखते हैं जब हज के मौके पर वो मक्का मदीना आते हैं, उनसे जब मैंने इंटरव्यू लिया और उनसे पूछा तुम्हारी किताबें क्या हैं, तो कहते हैं कि हमारे आलिम ने या हमारे इमाम ने ये छोटी सी जो किताब दी है बस इसी को पढ़ते रहो, इसी की पढ़ते रहो, इसके अलावा हमारे पास कोई किताब नहीं है, न वो बुखारी जानते हैं न मुस्लिम जानते हैं, ये तो हदीस की किताब तो बहुत दूर की बात है, कुरान मजीद क्या है वो तक वो लोग बेचारे नहीं जानते। अब आइए, इस थोड़ी सी हिंदुस्तान की तारीख शिया के आपके सामने रखने के बाद अब मैं इनके जो उसूली अकायद क्या हैं, क्योंकि मुहादरे का उन्वान वही है, अकायद के दरमियान में दोनों में फर्क क्या है, हमने आमाल को नहीं लिया, आमाल का एक दफ्तर है वो अलग है, सिर्फ अकायद के ऊपर हम बहस करेंगे कि यानी अहले सुन्नत के अकायद और उनके अकायद में क्या फर्क है। तो देखिए, हमारे पास कुरान है और अहादीस, जब हम अहादीस का नाम लेते हैं तो एक एक हदीस के अंदर जो बात कही गई है सनद के साथ बताई जाती है, जो सही हदीस है वही मुराद होती है, जो मुस्तनद हदीस है वही मुराद होती है। इसलिए आप जब हदीस की बात जब हम कहते हैं तो गया मुहद्दिस साहिब किताब
आपको हाथ पकड़कर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौखट तक ले जाता है और कहता है ये अल्लाह के नबी की बात है, इसको देख लो, पूरी सनद के साथ जब बयान की जाती है। अब आइए, सबसे पहले यह देखा जाएगा कि मनहजुहुम फिल इस्तिदलाल बिल कुरानी वहुवा अला इद्दत कवाइद, सबसे पहले कुरान मजीद के बारे में शिया का अकीदा क्या है वो देखा जाएगा। तो कुरान मजीद के बारे में हमारा अकीदा है कि वो अल्लाह का कलाम है, माने के एतबार से भी, लफ्ज के एतबार से भी, और अल्लाह तबारक तआला की जानिब से आया है, सारी किताबों को मंसूख कर दिया है और कियामत तक आने वाले सारे मसाइल का हल उसके अंदर मौजूद है और ये किताब महफूज है। ज़रा बराबर ये खरब भी इसके अंदर यानी गैर महफूज यानी ज़ाय नहीं हुआ, बल्कि मिन व अन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जैसे सहाबा ने सुना वैसे हम तक पहुंचा है। अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत जिब्राइल ने सुना, जिब्राइल से प्यारे नबी ने सुना, प्यारे नबी से सहाबा ने सुना और तवातुर सदरी और तवातुर कलमी, ये दोनों तवातुर इसको हासिल हुए हैं, यानी सीने के अंदर हिफाजत करते हुए आज तक आया है और किताबों के अंदर लिखते हुए आया है, दोनों के अंदर तवातुर रिवायतें पाई जाती हैं, इसके बराबर जरा शक को शुबा नहीं है, जैसा कि कल अहल सुन्नत वल जमात का अकीदा आपके सामने बयान किया गया। अब आइए शिया हजरात का अकीदा क्या है कुरान मजीद के बारे में, उन्हीं की किताबों से आज हम देखेंगे। किताब उसूलुल काफी, मोहम्मद बिन याकूब अल कुलैनी, मोहम्मद बिन याकूब अल कुलैनी की किताब उसूलुल काफी है और इसका मर्तबा अपने शिया भाइयों के पास बुखारी शरीफ का मर्तबा है। हालांकि सेहत के एतबार से दोनों में जमीन और आसमान का फर्क है, लेकिन मर्तबे के एतबार से जो मकाम अहले सुन्नत हजरात बुखारी शरीफ को देते हैं वही मुकाम अल काफी को देते हैं। अलकाफी के अंदर कुरान मजीद के बारे में क्या लिखा हुआ है, जरा सा एक इबारत मैं आपके सामने पेश करता हूं और यह इबारत नकल की गई है पहली जिल्द 188 सफा नंबर पे। इन्नल कुरान ला यकुनु हुज्जतन इल्ला बिकय्यमिन व अन्नालियन काना कय्यम अलकुरान व कानत ताअतुहु मुफ्तरदतुन व काना हुज्जतु अलन नास बाद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फइन्नमा काला फिल कुरान फहुवा हक। कुरान मजीद समझा नहीं जाएगा मगर कय्यम के साथ, समझाने वाले के साथ, और समझाने के लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के अंदर एक शख्सियत का इंतखाब किया, वो थे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कुछ कुरान के बारे में कहा वही मानना है और उसके अलावा कोई चीज़ हुज्जत नहीं है। फइन्नमा काला फिरानी फहुवा हक्कुन, कुरान के बारे में कुरान हक नहीं बल्कि कुरान के बारे में हज़रत अली ने जो कुछ कहा वही हक है। ये इमाम कुलैनी की एक रिवायत है जो आपके सामने हमने पेश किया है। और फिर कुछ रिवायतें ये लोग सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की तरफ मंसूब करते हैं और खास करके अली रज़ी अल्लाह तआला की तरफ से मंसूब करते हैं। और जब सनद के एतबार से हम देखते हैं, सनद के एतबार से इसके अंदर न कोई रावी आदिल है, न कोई ज़ाबित है, न कोई सिका है। देखिए एक रिवायत जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला की तरफ मंसूब की गई है, हादा किताबुल्लाह सामित वान किताबुल्लाह नातिक, ये किताबुल्लाह ये तो गूंगा है, अल्लाह की किताब ये तो गूंगी है, वान किताबुल्लाह नातिक, अगर किताबुल्लाह बोलने वाली अगर किताब है अल्लाह की किताब तो मैं हूं। ये रिवायत हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला की तरफ इन्होंने यानी मंसूब किया है। और रिवायत फ़ुसूलुल मुहिम्मा फि उसूलिल अइम्मा में ये रिवायत आई है, सफा नंबर 235। और एक रिवायत जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला की तरफ मंसूब की गई है जो कुरान मजीद के बारे में है, कहते हैं ذَلِكَ الْقُرْآنُ فَاسْتَنْطِقُوهُ فَلَنْ يَنْطِقَ لَكُمْ أُخْبِرُكُمْ عَنْهُ, कुरान मजीद तुम्हारे सामने है उससे कहो कि वो बोले कुछ, उससे कहो कि वो बोले कुछ, वो कुछ नहीं बोल सकता, मैं हूं उसके बारे में बताऊंगा। तो ये रिवायत उसूलुल काफी कुलैनी की किताब में जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 61 में ये रिवायत आई। और इसके बारे में मजीद तशरीह करने की जरूरत नहीं है, कुरान मजीद हुज्जत बन नहीं सकता जब तक कि हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला का कौल उसके बारे में ना आ जाए। और यहां
यहां एक बात की तरफ मैं इशारा करना चाहता हूं, अहले सुन्नत वल जमात का मौकिफ यह है कि कुरान मजीद की तशरी बयान करने वाले प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید فرماتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں ہم نے اس دنیا کے اندر بھیجا قرآن مجید کے اندر جو کچھ ہے اس کی وضاحت کرو اور پریکٹیکل ہونے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اس کے اوپر عمل کیا تو فہم صحابہ بیان نبی یہ ہمارے لیے حجت ہے کیونکہ قرآن مجید جب آیا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا صحابہ نے اس کے اوپر عمل کیا یہ انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جتنے صحابہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے ان تمام کے فہم کو دیکھا جائے گا ان تمام کے عمل کو دیکھا جائے گا اس سے پہلے پیارے نبی کے بیان کو دیکھا جائے گا اس سے پہلے قرآن مجید وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ قرآن مجید بار بار اعلان کرتا ہے قرآن مجید کو ہم نے آسان کر کے دنیا والوں کے لیے بھیجا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا اور یاد رکھیے میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں عربی زبان کے اندر قرآن مجید سے بڑھ کر آسان کتاب نہیں پائی گئی تو بہرحال اس سے ہمارے اہل سنت بھی بس اوقات متاثر ہوئے انہوں نے کہا قرآن مجید کا ترجمہ نہیں کیا جا سکتا جو ترجمہ کرے گا وہ کافر ہو گیا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے زمانے میں یہ فکرہ اہل سنت کے درمیان میں پایا جاتا تھا دیکھنے سے پتہ چلتا ہے شاید یہی شیعہ کی روایتوں سے بات لی گئی اعوذ باللہ من ذالک لیکن اس وقت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے فارسی میں قرآن مجید کا ترجمہ کر کے دنیا والوں کے سامنے ثابت کر دیا کہ قرآن مجید کے معانی کا ترجمہ ضرور کیا جا سکتا ہے نمبر دو قولہم ان الائمہ اختصوا بمعرفۃ القرآن ولا یشارکہم احد جو ان کے ائمہ ہیں قرآن مجید کے فہم کے بارے میں وہی لوگ مختص کیے گئے ہیں خاص کیے گئے ہیں اس کے علاوہ دنیا کے اندر کوئی بھی قرآن مجید سمجھ نہیں سکتا روایت المطلع علی روایت ہاؤلاء القوم یجدون اضطرابا شدیدا یدعون مرة ان علیا کان تفسیرا لکتاب اللہ واخرى یدعون ان ائمتهم القرآن نصه یہاں بظاہر آپ کو تعارض نظر آئے گا آپ خود میرے سے سوال کر سکتے ہیں آپ نے پہلی روایت میں کہا کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے قرآن مجید کو سمجھنے والے ہیں بعد کی روایت میں آپ کہتے ہیں کہ تسارے ائمہ یعنی قرآن مجید کو سمجھنے والے ہیں تو ان کے خود کتاب سے یہ بات میں نقل کرتا ہوں کہ ان کے ایک عالم نے کہا ہے کہ ہماری روایتوں کے اندر اضطراب پایا جاتا ہے ہماری روایت کے اندر ٹھہراؤ نہیں ہے ہماری روایتیں کچھ ایسے بھی کہہ رہی ہیں کچھ ایسے بھی کہہ رہی ہیں ہم کو خود پتہ نہیں چلتا کہ ہم کون سی بات لیں اور کون سی بات کو ٹھکرائیں لو کان من دی غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا اگر اللہ کے علاوہ دوسروں کی طرف سے ہو تبھی آپ اختلاف پائیں گے واقعی اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو تو کبھی بھی اختلاف نہیں پائیں گے قرآن مجید نے اس کا فیصلہ کر دیا اور یہ کہاں سے میں نے لیا ہے یہ عبارت استراب کی بات میں نے اہل سنت جماعت کی کتاب سے نہیں لی بلکہ ان کی کتاب الحتجاج کے نام سے تبرسی کی کتاب ہے اور تبرسی کے نام سے خود آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شیعہ کے عالم ہیں اور ان کی کتاب صفحہ نمبر 31 اور 33 کے اندر یہ بات پائی جاتی ہے اور اسی کتاب کے اندر آگے چل کر عبارت اصول شیعہ کے اندر بات نقل کی گئی ہے تو ہم مخالص خلاصے کے طور پر کہتے ہیں کہ کبھی کہا جاتا ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیمی کتاب ہیں کبھی کہا جاتا ہے کہ دوسرے ائمہ تو اس سے ان بعض لوگوں نے یہ نتیجہ نکالا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کے بارے میں صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلومات دیے تھے انہوں نے اپنے بعد والے امام کو انہوں نے وصیت کی ان باتوں کی پھر اس کے بعد اس کے بعد والوں کو نصیحت کی اس کے بعد آنے والے امام اس کے بعد آنے والے امام اس طریقے سے بارہویں امام کو وہ ساری معلومات قرآن مجید کی مل گئی تھی اور ساری معلومات کو لے کر وہ غائب ہو گئے امام غائب ہیں آخری امام غائب ہو گئے اب پھر قرآن مجید کو سمجھے کیسے نمبر تین وَإِنَّ لِلْقُرْآنِ ظَهْرًا وَبَطْنًا قرآن مجید کا ایک ظاہر بھی ہے اور ایک باطن بھی ہے یہ تمام گمراہ فرقوں کی علامت ہے وہ کہتے ہیں قرآن مجید کا ایک ظاہری معنی ایک ہے ایک باطنی معنی ایک ہے جتنے متصوفہ ہیں تصوف کے قائل لوگ اور اسی طریقے سے جتنے گمراہ فرقے ہیں وہ سارے کے سارے یہی بات کہہ رہے ہیں قرآن مجید کا جو ظاہری معنی ہے وہ ناس کے لیے اہل سنت کے لیے
कुरान मजीद का जो बातनी अंदरूनी माना है, जो इमाम से इमाम, इमाम से इमाम, इमाम से इमाम से आया है, वो बातनी माना है वो सिर्फ खास खास लोगों को मालूम होता है। अल्लाह ताला कहता तिबियान लिन्नास, लोगों के लिए बयान के तौर पर कुरान मजीद आया है, या कहते हैं कि बातनी माना है, जाहिरी माना है। अब आइए युरवान जाबिर जाफी, उनके एक इमाम जाबिर जाफी से रिवायत आई है और ये रिवायत पाई गई है तफसीरुल आयाशी, उन्हीं की तफसीर, शिया की तफसीर, तफसीरुल आयाशी के अंदर ये रिवायत पाई गई है, 11वीं मुजल्लद सफा नंबर 16। कहते हैं कि सअल तो अबा जाफर, मैंने अबा जाफर से मैंने सवाल किया, अनशैन भी तफसीरुल कुरानी, कुरान मजीद की तफसीर के बारे में, फजाबनी सुम्मा सअल तो सानियतन, फिर उसी आयत के बारे में दोबारा मैंने सवाल किया, फजाबनी जवाब ही आखर, तो उस वक्त कोई दूसरा जवाब उन्होंने दिया, फकुलतु जुइल्तु फिदाका कुंता अजबता फी हाज़िल मसलती बिजवाबिन गैर हाज़ा क़ब्ल अल-यौम। तो कहते हैं कि देखो कल मैंने सवाल किया तो आपने एक और जवाब दिया, आज मैंने एक सवाल किया तो एक और जवाब दिया, मैं आपके लिए फिदा हो जाऊं, मुझे बताइए कि आखिर इसमें से कौन सा माना सही है। फ़क़ाल अली या जाबिर, अबू जाफर ने जाबिर से कहा, इन्ना लिल कुरान बतनन, देखो कुरान मजीद के लिए एक बातिनी माना है, वलिल बतनी बतनन व ज़हरा, और अंदरूनी माने के लिए एक और एक बतन है, और उसके लिए और एक पीठ है और एक पेट है। बतन और जहर, अरबी जबान में बतन पेट को कहा जाता है अंदरूनी चीज को, जहर कहा जाता है जाहरी चीज, पीठ को कहा जाता है। वलिद दहरी जहरन या जाबिर, और फिर जो जाहरी, जो जहर है, पीठ है, उसके लिए और एक पीठ है जाबिर। अच्छा, वलैस शैइन अबदा नुकूल रिजाल, और कोई चीज लोगों के अकलों से दूर हो नहीं सकती जितना दूर के कुरान मजीद की तफसीर है। अकल को छोड़ दीजिए, कभी बतन है, कभी जहर है, कभी बातिनी माना है, कभी जाहिरी माना है, और अकल से बिल्कुल दूर की बातें ही ये कुरान मजीद की तफसीर है, इसके बारे में तुम अकल के ऊपर रखकर ना परखो। इन्नल आयत लकून अव्वलुहा फी शैइन, इसलिए कि कुरान मजीद की आयत का पहला हिस्सा किसी चीज में होगा, वाखरुहा फी शैइन आखर, और जब आखर पहुंचते पहुंचते किसी और चीज की तरफ लेकर चला जाएगा, वह कलाम मुत्तसिल तसर्रफु अला वजीन, वो कलाम है एक दूसरे के साथ यानी इस्तेमरार के साथ आता है, लेकिन कभी इधर का माना बताता है, कभी उधर का माना बताता है। और बाद रिवायतों के अंदर ये बात भी आई है, ये मिरातुल अनवार मिश्कातुल असरार, ये भी शिया की किताब है, सफा नंबर 3 में बात बयान की गई है, लिकुल्ली आयतिन मिन कलामिल्लाहि ज़हरुन व बतन बल लिकुल्ली वाहिदन मिन्हा कमा यज़हरु मिन अल-अख़बारिल मुस्तफीद सबअतु बुतूनिन व सबऊना बतनन। कलामुल्लाह की हर आयत के लिए एक पीठ है और एक पेट है, बल्कि हर एक आयत के लिए उनमें से, जैसा कि उनकी रिवायतों को देखने से पता चलता है, सबअतु बुतूनिन, कितने 7 पेट हैं, व सबऊना बतनन, बल्कि 70 पेट हैं, 70 बातिनी माने, 70 बातिनी माने ही। अब इसमें से कौन सा माना लेंगे, और आदमी हैरान और परेशान रह जाता है। इसलिए आज शिया ने कुरान मजीद को उधर रखा, अपने इमाम की बातों पर उन्होंने भरोसा किया और उसी पर चला। तो फिर आइए कुरान मजीद के बारे में एक और बात, قول منا قول الامام ينسخ القران ويقيد مطلقه ويقصص عامه। कुरान मजीद कभी आम बात कहता है तो इमाम का कौल आकर उसकी तख़सीस कर देता है, कभी कुरान मजीद खुसूसी बात कहता है तो इमाम आकर उस बात को आम कर देता है। जाफी असल शिया, असल शिया उनकी किताब है, उसके अंदर बात आई है, सफा नंबर आप उठाकर देख लीजिए, नंबर है यानी असल शिया सफा नंबर 77। इन हिकमत इक्तज़त बयान जुमलत इब्न अहकाम कितमान जुमलत, यानी शरीयत के अंदर तदरीजी हिकमत इस बात का तकाजा करती है कि कुछ अहकाम को लोगों में बयान किए जाए, कुछ अहकाम को लोगों से छुपा दिया जाए। तैयब वलाकिन्नहु सलामुल्लाह अलैहि अवदाहा इंद औसियाई, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जो वसी हैं उनके पास इस बात को रखा है, छुपा कर रखा है। कुल वसीन याहदु बिहा इला अल आखर, जैसे कि मैंने पहले कहा कि हर वसी
दूसरे वसी को वसीयत करता है, यानी इतना अशर इमाम जो 12 इमाम हैं, पहला इमाम बाद के इमाम को, उसके बाद वाला इमाम उसके बाद के इमाम को वसीयत करते जाता है, उन मानी के बारे में छपाने वाली चीजें ही, ये सबके पर जाहिर करने वाली चीजें नहीं। लियंशुरहा फिल वक्त मुनासिब, और जब वक्त आएगा मुनासिब वक्त में उसका ऐलान करेगा। हजबल हजबल हिकमत मिन आमिन मुखस्सिसिन औ मुतलकिन औ मुकय्यदिन औ मुजमलिन मुबय्यनिन इला अम्सालिन, कभी वो माना आम हो तो बताएगा आम है, मुखस्सिस है खास है तो बताएगा खास है, मुतलक है तो बताएगा मुतलक है, मुकय्यद है तो बताएगा ये मुकय्यद है। इस तरीके से बहुत सी चीजें पाई जाती हैं कुरान मजीद के अंदर, इन तमाम का फैसला इमाम आकर करेगा। फ़खद यस्कुरु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमन व यस्कुरु मुखस्सिसहु, अल्लाह के रसूल कभी उसका आम माना बयान करेंगे, इमाम आकर उसको खास माना बयान करेगा। वबाद बुरहतिन मिन हयातिही, और यस्कुरु मुखस्सिसहु बाद बुरहतिन मिन हयातिही, वक़द ला यस्कुरु असलन बल युदिउहु इंद वसीही। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में यह रिवायत कह रही है कि आम माना कभी बयान करते हैं अल्लाह के रसूल, फिर कुछ ही देर बाद उसका खास माना बयान करते हैं, और कभी माना बयान किए बगैर लोगों को छोड़ देते हैं, और उसका माना सिर्फ है अपना जो ईमान जो वसी होता है उसको बयान करते हैं, और एक वक्त तक वसी अपने पास उस माने को छुपा कर रखता है। ये कुरान मजीद के बारे में इनके ख्याल हैं। और आइए, उनका एक एतिकाद ये भी है कि वहां एक कुरान मजीद है, जो हमारे पास जो कुरान मजीद पाया जाता है उसके अलावा कुरान मजीद का कुछ हिस्सा है जो छुपा लिया गया है या छुपा कर आज भी पाया जाता है। लेकिन अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला का वादा पूरा हुआ, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, अल्लाह ने इस कुरान को और इस शरीयत को नाजिल किया, उसकी हिफाजत फरमाया, आज तक कोई बातिल फिरका कुरान मजीद के मुकाबले में ये कुरान है कहकर आज तक पेश नहीं कर सका। जाफी उसूल काफी, कुलेनी किताब उसूल काफी में एक रिवायत आई है, और यह सफा नंबर जिल्द 2 सफा नंबर 627 में यह बात आई है। नजल कुरान असलासन, कुरान मजीद 3 हिस्से करके नाजिल हुआ, सुलुसुन फीना, और ये एक सुलुस 1/3 हमारे बारे में था, यानी शिया के बारे में था, वफी अदुविना और हमारे दुश्मनों के बारे में था, दुश्मनों से मुराद अहले सुन्नत है, वसुलुसुन सुनन व अमसालुन, और ये 1/3 क्या है उसके अंदर मिसालें बयान की गई हैं, और कायनात की कुछ सुन्नतें बयान की गई हैं, वसुलुसुन फराइदुन अहकाम, सिर्फ एक सुलुस जिसके अंदर फराइज और अहकाम बयान किए गए हैं। वफी रिवायतिन नज़ल कुरान अला 40, और एक रिवायत में बात आई है, और ये भी ये रिवायत है यानी उसूल काफी के अंदर पाई गई है, जिल्द नंबर 628 में ये बात बताई गई है। नज़ल कुरान अला अरबाति अरबा, कुरान मजीद 4 हिस्से करके नाजिल हुआ, रुबन फीना, एक रुब यानी 1/4 हमारे बारे में, वो रुबन फी अदुविना और 1/4 अपने दुश्मनों के बारे में, दुश्मनों से मुराद यहाँ अहले सुन्नत वल जमात ले रही, वरुबन सुनन, और ये 1/4 सुनन और अमसाल हैं, वरुबन फी फराइद व अहकाम, और सुनन और यानी फराइद और अहकाम ये 1/4 में बयान किए गए। तो लेकिन अल्लाह अबा, लेकिन हम कहते हैं कि अल्लाह तबारक तआला ने इनकार किया कि ये लोग कुरान मजीद के मुकाबले में कोई और चीज पेश कर सके। तो बहरहाल रिवायतें बहुत हैं, कभी कहते हैं कि अली रजी अल्लाह ने उसको छुपा के रख लिया, अगर अली रजी अल्लाह ने छुपा के रख लिया तो उसके बाद वाले तो उसको जाहिर करना चाहिए था, और कभी कहते हैं कि हजरत उस्मान ने उसको छुपा दिया तो हजरत अली को जाहिर करना चाहिए था, कभी कहते हैं कि हजरत आयशा की बकरी ने खा लिया, पता नहीं कैसी कैसी बातें जो अकल से दूर की बातें की जाती हैं। अल्लाहुल मुस्तआन। अब आइए, तावीलुहुम व तहरीफुहुम लिकुल्लि आयतिन मिन आयातिल कुरान, इसलिए हम शिया भाइयों से कहते हैं कि देखो कुरान मजीद हमारे सामने है, अहादीस सही हमारे सामने है, आओ फिर रुजू करो अल्लाह की किताब की तरफ, प्यारे नबी की इन बातों की तरफ जो वाज़ह तौर पर खुले खुले अहकाम हमारे सामने पेश करते हैं, सब मिलकर उस पर अमल करेंगे, सब मुत्तहिद हो जाएंगे। तावीलुहुम तहरीफुहुम लिकुल्लि आयतिन मिन आयातिल कुरान, और उसी तरह ये लोग तहरीफ करते हैं और तावील करते हैं हर आयत की। यकूलु शेखुल फैज़ुल काशी
वरत अखबार जुमलतन अहल बैत फी तावील कसीर मिन अल आयात, यानी हर आयत की तावील इनके पास पाई जाती है। यानी उनका उनके शेख काशानी कहते हैं, ये किताब है इनकी तफसीरुल साफी, तफसीरुल साफी में जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 24 और 25 में इन्होंने ये बात लिखी है, वरत अखबार जुमलतन अन अहलिल बैती फी तावील कसीर मिन अल्लाह, यानी अहले बैत की तरफ से, अहले बैत की तरफ से बहुत सी हदीसें आए हैं जो तमाम के तमाम कुरान मजीद की तावील के तौर पर आई हैं, और यानी और वो तावील अपने औलिया के बारे में है और अपने दुश्मनों के बारे में है। हत्ता जमात इब्न असहाबिना सन्नफू कुतुबन फी तावील कुरानी अला हादन्नो, बल्कि हमारे बाज़ उलमा ने तावील कुरान के बारे में बहुत सी किताबें लिख डाली हैं। जमाओ फीहा मावरद अनहुम फी तावील कुरानी आयतन आयतन, एक एक आयत की तावील कैसे की जाएगी, अलग अलग करके किताबें तसनीफ की हैं। फिर उसके बाद आगे चल कर वक़द रअयतु मिन्हा किताबन काद यख़रुजु मिन 20,000 बैतिन, मैंने देखा कि एक किताब करीब करीब 1,000 बैत शेरी में है, यानी शेर के अंदर लिखी गई है, 1,000 शेर ही सब के सब कुरान मजीद की तावील उसके अंदर पाई जाती हैं। वक़द रुविया फिल काफ़ी व तफसीर अल-आयाशी व तफसीर अली इब्न इब्राहिम अल-कुम्मी व तफसीर अल-मस्मू, यानी तमाम तफसीरों की किताबें उसने यहाँ पर नाम जिक्र किए हैं, इन तमाम तफसीरों के अंदर तमाम तावीलात पाई जाती हैं। तो इससे पता चला कि कुरान मजीद उनके पास हुज्जत नहीं, बल्कि इमाम का कौल ये हुज्जत है, और इमाम जो बात कहता है वही लिया जाएगा। और अफसोस के साथ कहना पड़ता है, एक इमाम दूसरे को वसीयत किया, दूसरे ने तीसरे को वसीयत किया, तीसरे ने चौथे को वसीयत किया, चौथे ने पांचवें और सातवें और आठवें नौवें और दसवें ग्यारहवें बारहवें इमाम उन तमाम वसीयतों को लेकर सिरदाब में पहुंच गया, इमाम गायब उसी को कहते हैं, और उसके इंतजार में ये लोग अभी तक बैठे हुए हैं। अब आइए जरा सा कुरान मजीद के बारे में ये ख्यालात हुए, तो आइए सुन्नत के बारे में उनके क्या ख्यालात, हदीस के बारे में उनके क्या ख्यालात हैं। मनहजुम फिल इस्तिदलाल बिस्सुन्ना, हमारे शिया भाई का इस्तिदलाल हदीस पाक से कैसे किया जाता है। कलिमत सुन्नत वल हदीस, जब सुन्नत या हदीस हमारे शिया भाइयों के पास जब कहा जाता है, तो उससे मुराद वो सुन्नत और वो हदीस मुराद नहीं है जो एक सनद के साथ साबित होकर हम तक पहुंची हो, बल्कि सुन्नत से मुराद उनके इमाम का कोई कौल है। हम सुन्नत से मुराद उसकी तारीफ करते हुए कहते हैं, कौल रसूली व फ़ेलुहु व तकरीरुहु, अल्लाह के रसूल का कौल, अल्लाह के रसूल का फ़ेल, अल्लाह के रसूल की तकरीर है जो सनद के साथ हम तक आई है, पांच शरायत के साथ जब वो चीज़ हम तक पहुंची तो उसको सही हदीस कहते हैं, उसके लेने के बारे में हम बराबर तरद्दुद नहीं करते। लेकिन यह सुन्नत से मुराद कभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल नहीं लिया गया, बल्कि उनके अइम्मा में से किसी एक इमाम का कौल लिया गया, उसी की उन्होंने सुन्नत और रिवायत और हदीस उन्होंने कही। हमारी किताबें ही वो अच्छी तरह से रटे हुए होते हैं, बताते हैं कि फौरन ये किताब ये किताब ये किताब ये किताब हमारी रिवायतों की और हदीसों की किताब। लेकिन उसी तरीके से अहले सुन्नत को चाहिए जो अपने पास सही किताबें रखते हैं, उनको भी चाहिए कि अपनी किताबों के नाम गिनाएं। अगर मैं यहाँ पूछूं कि हमारी हदीस की किताबें क्या हैं, तो बहुत से लोग बता नहीं पाएंगे। बुखारी शरीफ है, मुस्लिम शरीफ है, और इसी तरीके से सुन अबू दाऊद है, सुन तिरमिज़ी है, इब्ने माजा है, नसाई है, इस तरीके से हमारे पास बेशुमार किताबें पाई जाती हैं। उसके मुकाबले में इनके पास जो किताबें